हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शुभम। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा डीएसएस की जो कुछ टाइपिंग रह रही है 51/13, 19/15, 65/14 और 21/18 की जो टाइपिंग है और भी रह रही होंगी, उनकी टाइपिंग कब हो सकती है मेरे हिसाब से एक्सपेक्टेड डेट बताऊंगा, फैक्चुअल बातें बताऊंगा। ऐसा नहीं कि अंदर तीर चला रहा हूँ। देखो, आपको पता होगा भी डीएसएसबी में कुछ प्रोटेस्टर गए थे प्रोटेस्ट करने। उसकी क्लिप मैंने छोटी सी वीडियो के एंड में डाल रखी है, आप जाके देख सकते हो। वैसे गए तो पहले भी थे, जब पहले गए थे तो उन्होंने यहाँ पे ये कहा था कि 17 जनवरी से आपकी टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट है, लेकिन वो नहीं हुआ। अब वो गए हैं तो अब उन्होंने बताया है 15 फेब से यहाँ पे आपके स्टार्ट हो जाएंगे, लेकिन उन्होंने एक्सपेक्टेड बताया, उन्होंने भी फुल्ली कंफर्म नहीं बताया। यहाँ पे वो कह रहे हैं मिड ऑफ फरवरी से यहाँ पे आपके स्टार्ट हो सकते हैं, क्योंकि बस उन्होंने भी एज्यूम किया अभी बच्चों को टालने के लिए, क्या पता। वैसे वैक्सीन तो आ चुकी है जहाँ तक मेरे हिसाब से, जहाँ पे मेरी ओपिनियन की बात है, तो भाई मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई फरवरी के एंड में या फिर मार्च के स्टार्टिंग में आपका नोटिस आ जाएगा। और जहाँ तक है मिड ऑफ मार्च या फिर 10 मार्च से लमसम आपके मेरे हिसाब से स्टार्ट होनी चाहिए। फुल्ली एक्सपेक्टेड डेट है, क्या पता क्या हो। एक मैंने अपनी ओपिनियन दी है कि भाई यहाँ पे इतने टाइम, मतलब इतने तक हो सकता है, क्योंकि आपको पता है वैक्सीन वगैरह भी आ चुकी है और क्या नाम है बाकी सारी चीज़ें भी। अभी कोरोना के बारे में ज़्यादा वो भी नहीं चल रहा है, क्योंकि अब सब नॉर्मल ले रहे हैं, सब कुछ खुल गया है। तो इसी वजह से, क्योंकि आपको पता होगा बहुत सारे उन्होंने एग्ज़ाम भी ले लिए, डीडीए वगैरह ने भी ले लिए, बहुत सारे टाइपिंग टेस्ट हो भी चुके हैं। ऐसा भी नहीं हो रहा कि भाई टाइपिंग टेस्ट नहीं हो रहे हैं। तो डीएसएस भी जो प्रोटेस्टर थे उन्होंने भी यही कहा था कि भाई सबके तो हो रहे हैं। तो उन्होंने एक सिंपल सा रिप्लाई दिया था कि भाई उनके पास एजेंसी, हमारे पास ऐसी कोई एजेंसी नहीं है, हमारे 2 ही कॉलेज है, एक तो इंदिरा गांधी कॉलेज है और एक आपका भाई परमानंद है। तो हाँ, उनकी भी बात सही है, पर अब देखते हैं। ये मैं आपको छोटी सी क्लिप दिखा देता हूँ, वो देख के, ठीक है। कुछ भी डाउट हो तो नीचे कमेंट कर देना। अब मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। डीएसएसबी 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 हमारी मांग पूरी करो, हमारी मांग पूरी करो। मैंने आपको बेसिक बात बता दी कि हम काम हमारे पास अगर एजेंसी आउटसोर्स हो कि हम भी उनको दे देते वो भी करवा लेते हैं। हमारे को देखिए, हमने ऑलरेडी जो है, जो भी नॉर्म्स हैं फॉलो होने हैं, जैसे हम करवाएंगे वो सब हमने भेज दिया हुआ है। तो अगर 2-4-5 दिन भी आ जाता है तो भी 15-20 दिन तो लगेगा ना हमारे को भी तैयार। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि फरवरी से पहले नहीं होगा। मैं अभी आपको कह दूँ जी निपटाने के लिए कहाँ 17 को शुरू हो रहा है, नहीं हो रहा है 17 को, मिड फरवरी तक हो जाए स्टार्ट।